बचपन के प्यार वाले वादे अब कौन निभाता है? मौसम जो एक बार जाए तो फिर कहां लौट कर आता है। मगर देखो इस दफा मेरे शहर के सावन को रोशन करने आई है वो लड़की 13 साल बाद एक शाम अपना वादा निभाने आई है। क्या भी उसे वो बात याद है, हमारी आखिरी मुलाकात याद है? वो उलझी सी लड़की जो मेरी जिंदगी की बहार थी, बचपन का प्यार थी, मेरे शहर में खिलने वाले गुलमोहर की तरह वो मेरी आंखों का श्रृंगार थी। हर दिन जिस चौराहे पर मिलते थे फिर से चौंका गई वहीं पर, ई बाइक पर न जाने कहीं से आ गई वहीं पर। देखकर मुझे उससे भी शायद रहा नहीं गया, इसलिए धीरे से उसने मुझे गले लगा लिया, फिर पूछा, सुनो स्कूल के पीछे वाले मैदान तक साथ चले क्या? उस आधे टूटे छज्जे के नीचे बैठकर फिर से सपने बुने क्या? वो आधा टूटा छज्जा दो पतली सी दीवारों पर अब भी खड़ा होगा, शायद हमारा बचपन उसकी छत पर अब भी पड़ा होगा। उसी छज्जे के नीचे तो मैंने उससे प्यार का इजहार किया था, और उसने बाद में बताऊंगी कहकर उस वक्त मुझे इनकार किया था। मालूम था वापस उस रास्ते पर चलने से सारी यादें ताजा हो जाएंगी, उसकी आंखों की दीवानगी मुझे फिर से डुबा ले जाएगी, लेकिन क्या पता था हमें कि पहले मोड़ पर ही पहुंचते ही सब बदल जाएगा। ये रास्ते जो एक वक्त तक आम के पेड़ से भरे पड़े थे, भरे मौसम में भी फल उन पर सूखे पड़े थे, उन्हें देखते ही हम दोनों का दिल मुरझा गया। लगा किसी ने हमारे बचपन से स्वाद निकाल दिया। अब तो वो ठंडी पड़ी सड़क भी गरम हो चली थी। न जाने दुनिया को बदलने की क्यों इतनी हड़बड़ी थी। मैंने सोचा शायद तालाब वाले मोड़ पर कुछ पुराना हो जाएगा, क्या पता पानी में चांद को देखते ही उसका हाथ मेरे हाथों में आ जाएगा। लेकिन वहां भी हमें धोखा ही मिला, वो तालाब भी हमें सूखा ही मिला। बारिश के मौसम में कितनी देर कर दी आने में। मैंने तो सोचा था मेरा इश्क इस भरे तालाब सा होगा इस जमाने में, मगर मैं फिर भी कोशिश कर रहा था। वो चलते हुए आसमान में चांद ढूंढ रही थी और मैं उसे चांद कह रहा था। मैदान तक पहुंचते ही ये दिल और टूट गया था। नजरें उठाकर देखा तो सामने वो छज्जा नहीं था, वहां हमारे बचपन का इश्क जैसे अलग रूप में था। उस छज्जे की छत की जगह एक सोलर पैनल लगा था, जहां से अंधेरा होते ही हमें उठकर जाना पड़ता था, अब उस छत के नीचे एक छोटा सा बल्ब चल रहा था, जो इतने सालों में ना हो पाया वो उस बदली छत ने कर दिया। मेरी महबूबा ने पहले मेरा हाथ थामा, फिर खींच के मुझे उस छत के नीचे बैठा दिया और धीमी आवाज में मुझसे कहने लगी, तुम्हें याद है उस शाम मैंने तुमसे वक्त मांगा था, मैं तुम्हें उस वक्त का हिसाब देने आई हूं, अधूरे इश्क की पूरी ख्वाहिश बताने आई हूं, दुनिया के इस बदलते रूप में तुम्हारा साथ निभाने आई हूं। माना कि मैंने बहुत देर लगा दी आने में, लेकिन इस दफा मैं खुद तुम्हारा जवाब बनकर आई हूं।